वेलकम टू माय चैनल फ्रेंड्स। तो आज हमारे पास ये बोर्ड जो 100 वाट एंड एक्सपेंडेबल अप टू 500 वाट है। आप पासवर्ड तक उसमें से ले सकते हैं और इसका हम टोटल वायरिंग करेंगे और साउंड टेस्ट करेंगे गाइस। और देखिए इसमें कुछ जानकारी दे देते हैं हम। एक साइड देखिए गाइस, यहाँ पे जो मेन ड्राइवर ट्रांजिस्टर है यहाँ पे C5198, मतलब कि ये हो गया हमारा NPN ट्रांजिस्टर, मतलब कि इसमें हमारा कलेक्ट पॉजिटिव सप्लाई जाएंगे। और यहाँ पे हो गया A1941, तो यहाँ पे हमारा मिडिल पिन में जाएगा नेगेटिव सप्लाई और यहाँ पे हो जाएगा हमारा पूरा ग्राउंड। ये ग्राउंड सप्लाई हो गया और यहाँ पे हो गया हमारा, ये हो गया हमारा पॉजिटिव सप्लाई और यहाँ पे मिडिल में हो गया, ये हो गया हमारा नेगेटिव सप्लाई। और गाइज इसमें अब जो हम इनपुट देंगे वो कैपेसिटर के माइनस साइड है। यहाँ पे इनपुट सिग्नल का पॉजिटिव और ग्राउंड हो जाएगा। और स्पीकर जो देखिए गाइज, यहाँ पे हमारा छोटा सा जोबल नेटवर्क लगा हुआ है। तो इस जोबल नेटवर्क के बाद हम यहाँ पे स्पीकर कनेक्ट करेंगे और दूसरा स्पीकर का पॉजिटिव यहाँ पे और दूसरा जो है वो ग्राउंड हो जाएगा। तो गाइस हम वायरिंग करते हैं और आप वीडियो का मज़ा लीजिए। मैं वायरिंग करता हूँ। तो गाइज जब हमारा ट्रांजिस्टर लगाने की बात आती है तो मैं बता देता हूँ आपको। इसका जो पहला पिन है वो होता है हमारा बेस और मिडिल पिन हो जाता है हमारा कलेक्टर और तीसरा पिन होता है हमारा इमीटर। इसी तरह इसमें भी ये 2AC 500 है। इसमें भी पहला पिन है हमारा बेस और मिडिल का कलेक्टर और थर्ड नंबर जो है वो है इमीटर। तो इस बोर्ड में हमें गाइस जो ये जो पिन लगाना है इसी तरह लगेगा, ठीक है गाइस। जो 100 ओम है वो पहले पिन पे लगेगा। तो मैं इसी तरह कनेक्ट कर देता हूँ दोनों। इस साइड हो जाएगा हमारा 2AC 500 और यहाँ पे हो जाएगा 1943 का। तो मैं कनेक्ट करता हूँ। गैस ट्रांजिस्टर को कनेक्ट करने के पहले हम इसे इन हीट सिंक पे माउंट कर देते हैं। तो हीट सिंक पे कैसे माउंट करते हैं उसका प्रोसेस भी देखिए गाइस। तो ये हो गया हमारा माइका शीट और पहले हमें ये देना है। और गाइस इसमें जो है हमारा हीट सिंक पे लगाने के लिए ये गाइस ये पे कुछ जगह हमारा वो शॉर्ट नहीं होगा। इसके लिए हमारा ये ब्लैक का वो प्लास्टिक का है शायद, वो हमें दिया गया है, जो कि बहुत अच्छी बात है। तो आसानी से इसलिए हम आसानी से कनेक्ट कर पाते हैं। तो
इसको लगा के हम टाइट कर देते हैं इसे। गाइज माइका शीट लगाना बहुत इम्पोर्टेंट है, नहीं तो हमारा ट्रांजिस्टर शॉर्ट होके उड़ जाएगा, दोनों के दोनों उड़ जाएगा और ड्राइवर बोर्ड भी ख़राब हो जाएगा। तो आप जब भी ट्रांजिस्टर का यूज़ करें तो आप हमेशा माइका शीट का भी यूज़ करें। तो हमने हीट सिंक का माउंट कर लिया है, अब कनेक्शन करते हैं इसका। ये ब्लैक वाला हो गया हमारा बेस, मिडिल वाला तो मिडिल ही जाएगा। तो गाइज हमने सारे कनेक्शन कर दिए हैं, बस हमारा पावर सप्लाई देना बाकी है। तो पावर सप्लाई भी हम दे देते हैं। तो गाइज हमने सारे कनेक्शन कर दिए हैं, इसमें हमने पावर सप्लाई भी दे दिया गाइज। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ट्रांजिस्टर और यहाँ पे आ गया हमारा पावर सप्लाई। ये दो कैपेसिटर से हमारा यहाँ पे पावर सप्लाई गाइज, इसमें हम बहुत ही कम दिए हैं। इसमें उतना देना मतलब कि हमारा 40-40 चलाना बराबर है, क्योंकि इस सर्किट को बहुत पावर सप्लाई देनी होती है, जैसे कि 30-0-30, 45-0-45 इसी तरह के ट्रांसफार्मर इसमें लगाने होते हैं। लेकिन गाइज हमारे यहाँ पे टेस्टिंग के लिए बस 12-0-12 का यूज़ कर रहे हैं, तो साउंड क्वालिटी साउंड उतना भी खोल के नहीं आएगा जितना उसमें से आना था। तो गाइज बस टेस्टिंग के लिए हम यहाँ पे 12-0-12 का यूज़ कर रहे हैं। तो देखिए गाइज टेस्टिंग कैसा होता है। और तो गाइज इसमें खास बात यह है कि इसमें से साउंड का क्लियरिटी जो है वो निहार के आती है, मतलब कि अच्छे क्वालिटी का साउंड बन के आता है, क्योंकि इसमें डबल सप्लाई लगे होते हैं। तो गाइज रही बात इसका जो आप कहाँ पे यूज़ करेंगे, गाइज इसको आप चाहे तो घर के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, और आप चाहे तो आउटडोर के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। ऐसा कि नहीं आउटडोर के लिए नहीं होगा, आउटडोर के लिए भी चल जाएगा गाइज। और गाइज अगर आपको ये सर्किट बनाना है तो आप कमेंट कर सकते हैं, हम उसका जो पीसीबी है वो आपको उपलब्ध करा पाएंगे। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो गाइज लाइक कर दे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जाइए। और मिलते हैं गाइज आपसे नेक्स्ट वीडियो में।